This weekend goes down in history as a day with possibly the deepest ever significance for India's strategic power. The country launches its first home-built nuclear submarine, INS Arihant, from a secret location in Visakhapatnam on Sunday. In fact, headlines today has obtained unparalleled access to information about this top-secret program, one that holds the potential to completely change the face of India's war-waging abilities. Our defense correspondent Shivarur gets us this report. India's deep, dark secret. 5,000 tons of black metal. A silent killer, unseen, unheard, but with the ability to strike out of nowhere with spine-chilling force. She's called INS Arihant, Sanskrit for destroyer of enemies, and she's now being unleashed. She is India's historic first home-built nuclear submarine. Blanketed in secrecy for over three decades, the time is finally here for INS Arihant to get acquainted with the deep blue sea. With the flooding of INS Arihant's top secret dock facility this weekend, India opens a blistering new chapter in its military history. A silent killer of the deep, with ballistic missiles that could potentially strike just about anywhere. In the short history of nuclear deterrence, nations have learnt that the only truly credible deterrent platform is the nuclear submarine. So against that background, the launch of India's first nuclear submarine is a very significant step. India has become just the sixth country to have accomplished the phenomenally complex task of building its very own nuclear submarine. I understand that three such submarines have been sanctioned in principle, and when they constitute that fleet, we will have a permanent presence at sea of a nuclear submarine under the water, ready to obey the commands of the National Command Authority and act as a deterrent, which is really the defense of the Indian people and the Indian nation. The INS Arihant is one of the world's smallest nuclear submarines, but for India, it's a giant that arrives not a minute too soon. तो INS Arihant आने से भारत की नौसेना की ताकत बढ़ी है और इसके जरिए चीन को खतरा भी हो सकता है. तो समंदर में एक तरह से ये भारत के लिए एक बड़ा हथियार साबित होगा. भारतीय नौसेना के लिए 2013 का साल ऐतिहासिक होने वाला है. कल भारत ने अपनी परमाणु पनडुब्बी के रिएक्टर को सक्रिय किया. तो कल भारत के पहले विमान वाहक पोत विक्रांत का लॉन्च होगा. वहीं अगले कुछ महीनों में भारत अपने सबसे बड़े विमान वाहक पोत INS विक्रमादित्य का स्वागत करने वाला है. ये तीनों भारतीय समुद्री सीमा के सबसे बड़े रक्षक होंगे और इसमें सबसे पहले नाम आएगा INS अरिहंत का. इसी अंदाज में हिंदुस्तान की जल सीमा में घुसने वाला दुश्मन तबाह हो जाएगा, क्योंकि समंदर में तैयार है हिंदुस्तान की पहली परमाणु पनडुब्बी. देश में बनी परमाणु पनडुब्बी INS अरिहंत में लगे परमाणु रिएक्टर ने काम करना शुरू कर दिया है. अब जल्द ही हिंदुस्तान के समुद्री सीमा पर यह ऐसे ही हिलोरे लेगी. INS अरिहंत के नौसेना के बेड़े में शामिल होने के बाद भारत हिंद महासागर में परमाणु पनडुब्बी चलाने वाला पहला देश बन जाएगा. अब तक यह तकनीक सिर्फ पांच देशों अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन और चीन के पास है, लेकिन अब भारत भी इस एलीट पैनल में शामिल हो चुका है. भारत की इस उपलब्धि ने बड़े बड़े देशों को चौंका दिया है. अभी कई हमसे ऐसे विकसित देश हैं जो हमसे पीछे हैं, अभी आप ये कह सकते हैं. और ऐसी चीजों का इजाज होना, अपनी भारतीय नौसेना में आना, एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, जिससे कि अपने ऊपर ही नहीं एक गर्व महसूस होता, एक दूसरे जो पड़ोसी मुल्क हैं उनको भी इसकी थोड़ी भयभीतनेस बढ़ जाती है कि अगर एक चीज बन गई है तो वो उनके लिए भी काफ़ी मुश्किल का कारण बन सकती है.
अरिहंत में 85 मेगावाट का परमाणु रिएक्टर लगा है, यानी इस पनडुब्बी में इतनी बिजली पैदा होती है कि इससे एक छोटे शहर को बिजली दी जा सकती है। अरिहंत देश की पहली पनडुब्बी होगी जिसे चलाने के लिए ना ही डीजल की जरूरत होगी और ना ही बैटरी की, बल्कि ये पनडुब्बी परमाणु ऊर्जा से चलेगी। शुक्रवार की रात इसमें लगा परमाणु रिएक्टर चालू करने के बाद इसे समुद्र में कभी भी उतारा जा सकता है और 18 महीनों के परीक्षणों के बाद इसे नौसेना में शामिल किया जा सकता है। अरिहंत पनडुब्बी की सबसे बड़ी खासियत है कि इसे महीनों तक पानी के अंदर रखा जा सकता है। ये पानी के अंदर से ही मिसाइल दागने में सक्षम होगी, जबकि दूसरी पनडुब्बियां डीजल से चलती हैं। उन्हें 24 घंटे में एक बार समुद्र की सतह पर आना पड़ता है, जिससे वो दुश्मन की नजर में आ सकती हैं। ये एक घंटे में 44 किलोमीटर तक पानी के अंदर जा सकती है। 15,000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुई इस पनडुब्बी का वजन 6,000 टन है। ये 367 फीट लंबी है और 49 फीट चौड़ी। इस पनडुब्बी में एक साथ 95 लोग सवार हो सकते हैं। जो न्यूक्लियर पावर रिएक्टर के साथ सबमरीन्स चलती हैं, वो अनगिनत समय तक, अनलिमिटेड पीरियड के लिए वो नीचे रह सकती हैं। वो अपना खुद ऑक्सीजन जनरेट करती हैं, उनको ऊपर आने की जरूरत नहीं होती है। वो नीचे से दुश्मन का पीछा कर सकती हैं, दुश्मन की सबमरीन्स या उनके जो जहाज चल रहे हैं उनका सामना कर सकती हैं और खुद बहुत गहराई में छुपी रह सकती हैं बहुत लंबे महीनों महीनों, जो कन्वेंशनल सबमरीन नहीं करती हैं। तो इससे भारत की स्ट्रेटेजिक रीच और हमारी जो सी लेन्स हैं और इंडियन ओशन है और दूसरों की भी जो ओशन हैं वहां पर भी इसकी तैनाती हो सकती है। समंदर से समंदर, समंदर से जमीन और समंदर से आकाश में मार कर सकने की तकनीक से लैस INS अरिहंत की मारक क्षमता अचूक है। ये समंदर की गहराइयों से कहीं भी निशाना साध सकती है। परमाणु ऊर्जा से चलने वाली अरिहंत की सबसे खास बात है उसकी परमाणु मिसाइल दागने की क्षमता। अरिहंत पनडुब्बी में 750 किलोमीटर तक मार कर सकने वाली K-15 सागरिका मिसाइल के लिए परीक्षण चल रहे हैं और अगले कुछ महीने में ये सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल अरिहंत में लगा दी जाएगी। इस मिसाइल में 1 टन का वारहेड लगाया जा सकता है। यही नहीं, इसकी मारक क्षमता को 3,500 किलोमीटर बढ़ाने की भी योजना बनाई जा रही है। इसे K-4 सीरीज का नाम दिया गया है और इस सीरीज में 1 से 2 टन के परमाणु मिसाइल को भी ढोया जा सकता है। अरिहंत में लैंड अटैक क्रूज मिसाइल जैसे निर्भय को भी लगाया जा सकता है। इसकी मारक क्षमता 1200 किलोमीटर होगी और ये 500 किलो की मिसाइल ले जा सकती है। मल्टीपर्पज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस को भी इस सबमरीन में लगाने की तैयारी है। ब्रह्मोस 350 किलोमीटर तक मार कर सकती है और 500 किलो का वॉरहेड ले जा सकती है। सोचिए, जब किसी पनडुब्बी में इतनी घातक मिसाइलें तैनात हो जाएं, तो फिर दुश्मन कैसे देश की तरफ सिर उठाकर देख सकता है। SSBN सबसे अहम तरीके का क्षमता है और उसका एक ही उद्देश्य है कि दूसरे जो भी देश हैं जिनके पास इस प्रकार की क्षमता है परमाणु हथियारों का, कि वो किसी प्रकार का ऐसा कदम ना उठाएं। तो इसलिए हम बार बार कहते हैं ये डिटरेंस है रोकने के लिए। देश के पास वो तकनीक आ चुकी है जिससे पानी के अंदर रहकर अपने दुश्मन पर नजर रखी जा सकेगी। यही नहीं, दुश्मन को संभलने का मौका दिया जाने से पहले अरिहंत उन पर हमला कर सकता है। पड़ोसी मुल्क हैं, उनके ऊपर हम आसानी से अटैक कर सकते हैं या उनको रोक सकते हैं, जिसकी वजह से ये आप मान के चलिए कि जो कमियां एक डीजल वाले में या एक इलेक्ट्रिक वाले इसमें है, इलेक्ट्रिक वाले में है, वो कमियों को भी दूरियां करके, और ये एक आज देश में या एक दुनिया में एक ज़रूरत है कि वक्त के हिसाब से हमें अपनी जो रक्षा शक्ति है उसको बढ़ाना बहुत अनिवार्य है। अब तक भारतीय नौसेना के बेड़े में रूस से लीज पर आया INS चक्र मौजूद था, जो समुद्र के नीचे चुपचाप दुश्मनों पर नजर रखे हुए है, लेकिन अब अरिहंत के आने से इसे बहुत बड़ा साथ मिल गया है। भारत की जल शक्ति में कई गुना इजाफा हो गया है। अभी तो ये शुरुआत है, आने वाले वक्त में अरिहंत के तकनीक पर कई और पनडुब्बियां बनाई जा सकेंगी। बाहर से अरिहंत के बारे में कुछ भी पता लग पाना मुश्किल है। इसे पूरी तरह से समझने के लिए आपको इसके अंदर का डिजाइन समझना होगा, क्योंकि तभी आप समझ पाएंगे कि ये कैसे काम करता है। अरिहंत जब समुद्र में उतरेगा तो नजारा कुछ ऐसा ही होगा। समंदर के पानी को चीरते हुए अरिहंत देश का शक्तिशाली रक्षक बनने जा रहा है।
बाहर से ज्यादातर पनडुब्बियां ऐसे ही दिखती हैं। फिर अरिहंत के अंदर ऐसा क्या है जो ये दूसरों से अलग है? इस 3D एनिमेशन के जरिए आप अरिहंत को पूरी तरह समझ सकते हैं। अरिहंत के सबसे आगे आप देख सकते हैं टॉर्पीडो ट्यूब्स को। ये वो खास जगह है जहां से सभी टॉर्पीडो और मिसाइलों को छोड़ा जाता है। इसके ठीक पीछे बना है टॉर्पीडो रूम। ये वो जगह है जहां टॉर्पीडो और लैंड अटैक मिसाइलों को रखा जा सकता है। इसके ठीक पीछे वाला चेंबर लॉन्च कंटेनर होता है जिसमें 12 बैलिस्टिक मिसाइलें रखी जा सकती हैं। पनडुब्बी के निचली तरफ सोनार है और उसके पीछे सोनार रूम। सोनार किसी भी पनडुब्बी की नाक, आंख, कान होता है। इससे निकलने वाली तरंगों की वजह से ही पनडुब्बी आगे बढ़ती है, दुश्मन का पता लगाती है और दुश्मन पर वार करती है। अरिहंत के सोनार में DRDO ने खास तकनीक का इस्तेमाल किया है जिससे ध्वनि तरंगों की मदद से सबमरीन पानी में मौजूद दूसरी चीजों के बारे में जानकारी देती है। अब देखिए पनडुब्बी के बीचों बीच में यह है अटैक सेंटर। यह किसी भी पनडुब्बी का दिल होता है। इसी जगह से पनडुब्बी को नियंत्रित किया जा सकता है। यहीं क्रू मेंबर्स बैठते हैं। अरिहंत में 95 लोग सवारी कर सकते हैं। यह जगह कॉम्बैट मैनेजमेंट सिस्टम से लैस है। पनडुब्बी के पिछले तरफ न्यूक्लियर रिएक्टर है जहां से पनडुब्बी को ऊर्जा मिलती है। अरिहंत के 85 मेगावाट के रिएक्टर को मोटे धातु की कोटिंग से ढका गया है ताकि कोई हादसा ना हो। और आखिर में है प्रोपेलर। प्रोपेलर की वजह से ही पनडुब्बी को दिशा मिलती है। अरिहंत में 7 ब्लेड वाला उच्च क्षमता का प्रोपेलर है। इसे भाप से चलने वाले टर्बाइन और जनरेटर से ऊर्जा मिलती है। अब बात भारत के दूसरे सिकंदर की यानी INS विक्रांत की। ये वो पोत है जो कल से भारत के दुश्मनों के लिए परेशानी की वजह बन जाएगा क्योंकि भारत के समुद्र में तैरेगा चलता फिरता लड़ाकू हवाई अड्डा। यह है समंदर में हिंदुस्तान का नया सिकंदर। नाम है INS विक्रांत। यह विमान वाहक युद्धपोत भारत में ही बनाया गया है। यानी अब पाकिस्तान और चीन भारत के समुद्री सीमा में घुसने के लिए 10 बार सोचेंगे। दुश्मनों के लिए सबसे बड़ा काल बनकर सामने आया है INS विक्रांत। भारतीय नौसेना की सबसे नई पहचान INS विक्रांत को लॉन्च करने की तैयारी पूरी हो गई है। रक्षा मंत्री AK एंटनी की पत्नी एलिजाबेथ एंटनी इसे सोमवार को लॉन्च करेंगी। देखिए स्टील से चमचमाता हुआ इसका सीना। कोचिन शिपयार्ड में खड़ा यह विमान वाहक युद्धपोत भारत के नई महाशक्ति बनने की तस्दीक कर रहा है। अब तक इतने बड़े स्तर पर सिर्फ रूस, अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन ने ही अपने विमान वाहक युद्धपोत बनाए हैं। यानी INS विक्रांत को बनाकर हिंदुस्तान चुनिंदा देशों के क्लब में शामिल हो रहा है। इस वक्त हम किसी बड़ी बिल्डिंग की छत पर नहीं बल्कि देश के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट करियर पर खड़े हैं। 263 मीटर लंबा ये एयरक्राफ्ट 40,000 टन वजन का होगा। नहीं, ये एक चैलेंज है हमारे लिए, देश के लिए एक चैलेंज है क्योंकि इतना बड़ा वॉरशिप और इतना कॉम्प्लेक्स हमने कभी बनाया नहीं, तो जो इक्विपमेंट चाहिए सब में टाइम लगा हुआ है, लेकिन कोचिन शिपयार्ड और हम मिल के साथ काम किए। INS विक्रांत की सबसे खास बात है कि एक बार जब ये बनकर तैयार हो जाएगा तो इसके डेक पर एक साथ MiG-29 के 19 फाइटर प्लेन हमेशा तैनात रहेंगे, जबकि 19 और हल्के लड़ाकू विमान भी
इस पर से उड़ान भर सकते हैं। इसके अलावा काबेज 31 भी विक्रांत पर काबिज रहेगा, जबकि कुछ विमान इसके गैराज में मौजूद रहेंगे। भारत का पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट करियर आईएनएस विक्रांत कई खासियतों से भरा हुआ है। ये जो खाली हिस्सा इस वक्त नजर आ रहा है, ये हाइड्रोलिक पार्किंग यहाँ पर होगी, यानी कि जो लड़ाकू विमान होंगे वो इस विमान वाहक युद्धपोत के अंदर होंगे, और जब उनकी जरूरत होगी, जब उनको उड़ान भरनी होगी, इस हिस्से से वो ऊपर आएंगे और ऊपर जो ऊपर का डेक है वहां पर, वहां से उड़ान भरेंगे। एक तरह से करीब 40 विमानों की क्षमता वाला आईएनएस विक्रांत एक चलते फिरते युद्ध एयरपोर्ट की तरह काम करेगा। इतना ही नहीं, पहली बार ऐसी तकनीक के साथ इसे बनाया गया है कि हर 3 मिनट में एक फाइटर प्लेन यहां से उड़ान भर सकता है। इस वक्त हम कोचीन शिपयार्ड में जो भारत का पहला विमान वाहक युद्धपोत है आईएनएस विक्रांत, उसके सरफेस पर खड़े हैं। ये एक बड़ा मैदान जहां नजर आ रहा है, आने वाले दिनों में इसमें नौसेना के जो लड़ाकू विमान हैं MiG-29 और LCA वो उड़ान भरेंगे। देख सकते हैं कितना विशालकाय ये जो विमान वाहक युद्धपोत है, पहला स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत है, ये एक नौसेना के लिए, पूरे देश के लिए गौरव का बनने जा रहा है। आईएनएस विक्रांत को इस तरीके से भी बनाया जा रहा है कि इसमें लंबी दूरी की मारक क्षमता वाली कई मिसाइलें 2400 घंटे तैनात रहेंगी। भारत के पास ब्रह्मोस जैसी सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसके अलावा कई और मिसाइलें भी हैं जो दुश्मनों को देखते ही उसको तहस नहस कर सकती हैं। इन सभी मिसाइलों से लैस रहने वाला है विक्रांत। इतना ही नहीं, क्लोज इन वेपन सिस्टम भी इस जंगी बेड़े में मौजूद रहेंगे, जो थोड़ी भी आहट होने पर सतर्क हो जाएंगे और दुश्मन को नेस्तनाबूद कर देंगे। वही दुश्मन पर नजर रखने के लिए मल्टीफंक्शन रडार सिस्टम भी इसमें मौजूद रहेगा। काफी R&D किए हैं हम, काफ़ी इनोवेशन किए हैं, और इसकी माध्यम से हम इतनी दूर से इतना हमारा प्रोडक्शन रेट जो है, मेरा मानना है कि वी आर वेरी एफिशिएंट इन वर्किंग विद दिस टीम। आईएनएस विक्रांत के लिए भारतीय नौसेना ने कोचीन शिपयार्ड से साल 2007 में कॉन्ट्रैक्ट किया था। भारतीय नौसेना ने ही इस विमान वाहक युद्धपोत को बनाने के लिए कोचीन शिपयार्ड को डिजाइन सौंपा, और फिर 2009 में विक्रांत को बनाने के लिए पहली कील ठोकी गई। 4 साल के बाद देश में बने सबसे बड़े विमान वाहक युद्धपोत का करीब करीब पूरा ढांचा तैयार हो चुका है। इसके लिए कोचीन शिपयार्ड और भारतीय नौसेना ने दिन रात एक कर दिए। साल 2016 में आईएनएस विक्रांत के ट्रायल शुरू कर दिए जाएंगे, और सब कुछ ठीक रहा तो 2018 में इसे नौसेना में शामिल कर दिया जाएगा। यहां से आईएनएस विक्रांत को पूरी तरह से देख सकते हैं। ये अगला हिस्सा है आईएनएस विक्रांत का डेक, यहां यानी कि यहां से जो लड़ाकू विमान है वो उड़ान भर पाएंगे। अकेले एक साथ इस पूरे विमान वाहक युद्धपोत को देख पाना भी मुश्किल है। अगर इसकी स्पीड की हम बात करें तो ये 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से समंदर में आगे बढ़ेगा, और इस पर इस डेक की अगर बात करें तो हर 3 मिनट में एक लड़ाकू विमान यहाँ से उड़ान भर सकता है। ऐसी तमाम खासियतों से आईएनएस विक्रांत अपने आप में समंदर में, इसको कह सकते हैं कि समंदर का महाजहाज ये बनेगा, और पूरे समंदर में जिस तरह से भारतीय नौसेना की ताकत बढ़ रही है, आईएनएस विक्रांत के समंदर में उतरने के बाद आईएनएस भारतीय नौसेना की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी। मजीद नेगी, इंडिया TV, कोचीन से प्यार। आईएनएस विक्रांत की ताकत में शुमार है उसका वो स्टील भी जिससे वो बना है। विक्रांत में 3 तरह से लोहे का इस्तेमाल हुआ है। आईएनएस विक्रांत को बनाने के लिए 26,000 टन लोहे का इस्तेमाल हुआ है, और इसमें से भी 25,000 टन लोहा स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड ने दिया है। लेकिन यह लोहा कोई आम लोहा नहीं है, विक्रांत के लिए खास तरह के मरीन स्टील का निर्माण किया गया है। सेल के दुर्गापुर, राउरकेला, बोकारो और भिलाई इकाई से DMR-249A, DMR-249B, DMR-AZ-25 इन 3 तरह के स्टील का निर्माण किया गया है, जो 0 से लेकर 60 डिग्री के तापमान में आसानी से काम कर सकेगा। इस स्टील पर बारूद और खारे पानी का भी असर नहीं होगा। इस स्टील को तैयार करने में जो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड भिलाई है, वहां पर स्टील तैयार किया गया, फिर उसको यहां पर लाकर जोड़ने की कवायद की गई, और क्योंकि विदेशों से स्टील नहीं मिल पा रहा था, और ख़ास तौर से जिस तरह का स्टील एक विमान वाहक युद्धपोत के लिए, एक एयरक्राफ्ट करियर के लिए चाहिए था, उस तरह का स्टील तैयार करना ही अपने आप में एक बड़ी चुनौती है। देख सकते हैं जो ये जो इस वक्त कोचीन शिपयार्ड नज़र आ रहा है, कितने बड़ी बड़ी मशीनें, किस तरह के इक्विपमेंट इस एयरक्राफ्ट करियर को बनाने में लगे हैं। हर पूरे कोचीन शिपयार्ड में इस वक्त सिर्फ ये जो पहला एयरक्राफ्ट करियर है उसको बनाने की तैयारी चल रही है। ये जो चैलेंज था, ये बहुत बड़ा चैलेंज था, सो साइंटिस्ट ऑफ DMRL डिफेंस मेटलर्जिकल रिसर्च लेबॉरेटरी, वो लोग ये स्टील बनाया,
और सेल ने इसको प्रोडक्शनाइज किया और इसमें तो काफी चैलेंज रहा जो मतलब सेल ज्यादा बोल सकते हैं। विक्रांत जब दूसरे युद्ध पोतों जैसे समंदर में उतरेगा तो कुछ ऐसा ही नजर आएगा। इसका निर्माण कुल मिलाकर 3 फेज में किया जाएगा। पहले फेज में इसका ढांचा बनाया गया, दूसरे फेज में इसके अंदर इंजन, मशीनरी और दूसरे उपकरण लगाए जाएंगे, जबकि तीसरे फेज में इस पर फ्लाइट डेक का काम किया जाएगा। लेकिन यह सब इतना आसान नहीं रहने वाला। इसके लिए मशीनरी वेपन सिस्टम का काफी सामान तो मौजूद है, लेकिन असली काम विक्रांत में इसे फिट करने का होगा, जो अपने आप में किसी चुनौती से कम नहीं। अभी काफी इक्विपमेंट तो हो गया, अभी ऑलमोस्ट ऑल इक्विपमेंट हैव कम, अभी इक्विपमेंट जीटीज और डीएस फिट हो गए, शाफ्टिंग खत्म हो गया, अभी बाकी इक्विपमेंट वेपन और सेंसर्स फिट होंगे। कुल मिलाकर 83% फैब्रिकेशन का काम और 75% निर्माण काम विक्रांत के पानी में उतरने के साथ पूरा हो गया है। इसके बाद खास तौर से 2 टेक ऑफ रनवे और 1 लैंडिंग स्ट्रिप का काम जहाज के लॉन्च होने के बाद युद्ध स्तर पर किया जाएगा। Joining us is Commander Subrata Ghosh to tell us a little bit more about what makes this so special. What's different about this? Yeah, it's a very, very special moment for not only Navy, for the country as a whole. Reason being is the first indigenous supersonic fighter aircraft. And of course, it's an indigenous aircraft, fighter aircraft, fourth generation aircraft, which is again a unique position. What happens is, for the Navy, there are some special requirements for the operating on the aircraft carrier, which has got a limited runway, so about 200 meters, very short. So it has to take off in that short runway and as well as land. So there were special provisions made for the naval prototype to cater for that design changes. And today we have been able to achieve, and it's standing in front of you. A very short runway for taking off and landing. When is this likely to be inducted into the Navy? Yes, so now what we are seeing is the aircraft is complete, all the components, everything is installed. Now it has to go for various checks. So these checks will take on, the trials will take on, the flight will take on. And there are some, you know, at each stage there is a rigorous checks and balances we have. So approximately you can say 2 to 3 years it will take. Okay, and how many does the Navy actually require? What is the order likely to be? Okay, that I am not able to comment. That headquarters will take a call as soon as this aircraft is proven. Navy is looking forward to its joining its fleet soon. Yes, definitely it is going to cater for our indigenous aircraft carrier, which is also under build. Thank you so much, Commander Ghosh. Talking about the special features of this light combat aircraft, the special Navy version. Maya Sharma in Bangalore for NDTV.